गुड मॉर्निंग स्टूडेंट ऑफ क्लास 5, हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फिट एंड हेल्थी। सो वेलकम बैक टू योर ईवीएस क्लास स्टूडेंट। टुडे डेट इज 1st July 2021 एंड आई एम टीचिंग यू चैप्टर नंबर 3। नेम ऑफ द चैप्टर इज प्लांट्स name of the chapter is plant। okay student, now see student, when you are watching the video please take one rough copy also so that you can note down the important points from the board, and even if you are unable to understand anything in the video so you can note down your doubt also and you can ask your doubts in the online class। so student, let do little recapitulation what we have done in the previous video। so in the previous video I draw a diagram of a tree, if you want to see again with the help of a diagram, if you want to see what are the parts of the plants, so you can watch the previous video। today I am just doing recapitulation that what we have or what topic I covered in the previous video, is it clear? so I draw a diagram of a plant and after that I explain you what are the parts of the plant, and then I explain you that we have two systems in plants, one is known as root system another is known as shoot one is known as root system another is known as shoot system the part of the plant which is below the ground or where are the root present roots are in the soil roots are present in the soil so roots is that part of the plant which is below the ground and roots are present in the soil and shoot is that part of the plant which is above the ground so you are able to see all parts of the shoot system and after that when we talking about the root system the part of the root system is the part of root system is roots and what are the parts of a shoot system that is a stem leaves branches buds flowers and fruits so these are the different parts of the plant with the help of a diagram you can want to see you can watch the previous video okay now after that see student the another topic which I started not completed that is the classification of plant what does it mean it means how the plants are divided into different groups is it clear it means how the plants are divided into different group that is when we have done the classification of plants then we divide it into 5 groups herb climbers creepers then shrubs and trees so these are the 5 groups on which we divide the plant that is known as classification of plants okay that is known as class and on which base we have divided so when you see in your surrounding there are many various variety of trees you will able to observe in your surrounding
So due to their size, all the trees, all the plants are not of the same size. So one reason to put them in a different group is their size. Another reason, types of stem. Is it clear? Another reason is the type of stems, and another is the root. So according to the size, stem and root, we have divided the plant into five group, that we say as classification of plants. So yesterday or in the previous video, first three classification I discussed with you, that is what are herbs, climbers and creepers. So plants, what are herbs? Plant with the very weak and green stem. They are very small in size, their lifetime is also very less. So for example, mint bhi bataya tha, coriander jo hara dhaniya hota hai, mummy log aapke dalte hain. So these are the examples of a herbs. Sabse small size ke plant hain aapke herbs, theek hai? Sabse small size plants mein jitne bhi hain unme sabse small साइज के हैं, और इनकी स्टेम क्या होती है? ग्रीन होती है और बहुत सॉफ्ट वीक स्टेम होती है. इज इट क्लियर? एंड आफ्टर दैट आई टीच यू अबाउट द क्लाइंबर्स. सो इन दीज प्लांट्स दे आल्सो हैव वेरी वीक स्टेम, एंड टू मूव अपराइट दे नीड सम सपोर्ट. इज इट क्लियर? देयर स्टेम इज आल्सो वेरी वीक and they need support to move upward. So they take the support of the wall also, or they take the support of some other plants also. Aap aise stems mein, aise plants mein aap dekhoge ek thread like structure aise aise nikla hota hai, theek hai? Plant ke stem se आप देखोगे इस तरह थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर निकला रहता है स्मॉल स्मॉल डिस्टेंस पे, जिसको टेंड्रिल्स बोलते हैं. क्या बोलते हैं? टेंड्रिल्स बोलते हैं. अब मान लो ये पेड़ है, मान लो ये कोई ट्री है, ठीक है? तो अब ये स्टेम तो बहुत वीक है, तो व्हाट इज द रोल? मान लो ये कोई ट्री है, ये उसकी ब्रांच है. सो व्हाट इज द रोल ऑफ दिस टेंड्रिल? ये थ्रेड की तरह इसे भी कर लो जाते हैं, ठीक है? जैसे अब ये पेन है, पेन को थ्रेड करेंगे तो इसी तरह करेंगे ना. अब ये इनकी स्टेम तो बहुत वीक है, तो ये होल्ड करने का काम करते हैं, ठीक है? इन टेंड्रिल से. अब जैसे ये है, तो ये यहाँ जाएगा और ये होल्ड कर लिया इस तरह थ्रेड की तरह, एंड ड्यू टू दिस सपोर्ट इट मूव्स अपवर्ड, ठीक है? या तो ये वॉल्स को भी, इफ दे हैव द सपोर्ट ऑफ द वॉल, जैसे मनी प्लांट है, तो मनी प्लांट्स क्या है, वॉल्स को भी टच करके उसको इसी तरह टेंडल्स होती हैं, वो क्या है, वॉल से स्टिक हो जाता है, ठीक है? इस तरह मनी प्लांट अगर वॉल है, कोई सी घर में आपने लगा लिया है मनी प्लांट, तो वॉल के सपोर्ट से भी वो बहुत हाइट तक चला जाता है, ठीक है? वॉल के सपोर्ट से भी बहुत हाइट तक चला जाता है. तो ये हम लोग डिस्कस किए थे क्लाइंबर्स के बारे में, ठीक है? और एग्जांपल इसका आप लोगों को बताया ही था मैंने, मनी प्लांट एंड ग्रेप वाइन, अंगूर की जो बेल होती है, ठीक है? आफ्टर दैट अनदर ग्रुप ऑफ प्लांट विच आई एक्सप्लेन यू, दैट इज द क्रीपर्स. सम प्लांट्स दे अगेन इन दिस creepers also, you can say these plant also have very weak stem. They creep on the ground, it means they spread on the ground, ठीक है? तो what is the reason? ये भी तो अप चाह सकते थे किसी का support लेके, but they spread on the ground, ठीक है? आपने ये देखा climbers, they take the support and they grow, ठीक है? ये भी ले सकते थे सपोर्ट, बट ये क्रीपर्स क्यों? बिकॉज द वेजिटेबल एंड फ्रूट, द
बॉटल गार्ड जिसको आप लोग लौकी कहते हो, लौकी बहुत बच्चे खाते हैं, ठीक है, वाटरमेलन है, पंपकिन है, दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ दिस टाइप्स ऑफ ए प्लांट्स. सो द फूड फ्रूट और वेजिटेबल, द वेट ऑफ फूड फ्रूट और वेजिटेबल का वेट इतना ज़्यादा होता है कि ये स्टेम क्या ब्रेक कर जाएंगी. मेरी बात आ रही है समझ में? इनके जो फ्रूट्स लगते हैं या वेजिटेबल लगती है उसका वेट इतना, आपने देखो समर में बहुत ज़्यादा वाटरमेलन आता है मार्केट में, छोटे से छोटा भी लोगे तो 2 किलो, 2 kg और 3 kg, 5 kg, 10 kg. सो दैट इज़ द रीज़न इनके जो फ्रूट्स और वेजिटेबल का वेट बहुत ज़्यादा होता है. सो अगर ये अपवर्ड डायरेक्शन में जाते, आपने कभी देखा है अगर आप एक मैंगो को ट्री से आप अलग कर दो, ठीक है, मतलब आपने तोड़ लिया मैंगो को, ठीक है, और उसके 2-3 दिन बाद, 1-3 days बाद आप उस मैंगो को ऑब्जर्व करो, तो क्या वो उस मैंगो का साइज बिग होगा बेटा? नहीं होगा, क्योंकि अब वो पार्ट ऑफ द प्लांट नहीं रहा, आपने उसे अलग कर दिया, तो अब उसकी ग्रोथ क्या रुक गई, ठीक है. सो ये जो आपके क्रीपर्स हैं, इनके जो वेजिटेबल और जो फ्रूट इनमें आते हैं उनका वेट इतना ज़्यादा होता है कि दे कांट होल्ड दैट वेट, इसलिए ये स्प्रेड कर जाते हैं, इसीलिए इनको क्रीपर बोला गया. ये क्या करेंगे, ग्राउंड पे ही स्प्रेड कर जाएंगे, ये क्या करेंगे, ग्राउंड पे ही फैल जाएंगे, स्प्रेड कर जाएंगे, क्योंकि जब ये ग्राउंड पे होंगे तो इनके ऊपर जो वेजिटेबल और फ्रूट्स लगेंगे जो उसका हैवी वेट होगा वो किस पे आएगा, ग्राउंड पे आएगा, वो स्टेम पे नहीं आएगा, ग्राउंड पे आएगा. दैट इज द रीजन दे स्प्रेड. आ गया सबको समझ में? तो दैट इज द रीजन इसको क्या बोला गया, क्रीपर बोला गया, ठीक है. और रीजन यही था कि जो फ्रूट और वेजिटेबल लग रहे हैं इस पेड़ों पे उनका वेट बहुत ज़्यादा है, ठीक है. तो ये 3 तो हमने डिस्कस कर लिए थे, श्रब्स और ट्रीज. पहले ट्री पढ़ाते हैं आप. अच्छा चलो श्रब्स पढ़ लो. देखो नाउ व्हाट आर श्रब्स. श्रब्स क्या है बेटा, दे आर मीडियम साइज प्लांट्स. इनकी स्टेम हार्ड होती है, यू कांट ब्रेक द स्टेम ऑफ दिस प्लांट वेरी इजली, ठीक है. आप बहुत इजली इस प्लांट के स्टेम को ब्रेक नहीं कर सकते, ठीक है. देयर स्टेम इज हार्ड एंड वुडी, ठीक है. सम प्लांट्स हैव हार्ड एंड वुडी स्टेम. ओके, तो सम प्लांट्स हैव हार्ड एंड वुडी स्टेम. ये मीडियम साइज होते हैं. जो प्लांट्स में सबसे स्मॉल की बात किए तो आपके हर्ब्स आ रहे थे, प्लांट्स में सबसे टॉल की बात करेंगे तब आपके ट्रीज आएंगे. तो ये ट्री की तरह तो नहीं बहुत बड़े हैं, ट्री बहुत टॉल होती है, ठीक है, ये ट्री की तरह तो नहीं बड़े हैं, मीडियम साइज प्लांट्स हैं ये, मीडियम साइज प्लांट. बट इनकी स्टेम जो होती है वो भी हार्ड होती है. इसकी स्टेम क्या होती है बेटा, हार्ड होती है इसकी स्टेम, ठीक है, आप इजिली नहीं ब्रेक कर सकते इनको, ठीक है. तो ये आपके आए किसमें, श्रब्स में आए. एग्जांपल है रोज है, हिबिस्कस है, हीना, हीना जो मेहंदी का पेड़ होता है, दैट इज आल्सो द एग्जांपल ऑफ दिस. अब देखो ये श्रब्स होते हैं, व्हाट इज द क्वालिटी, जैसे स्टेम,
ठीक है, फॉर एग्जाम्पल दिस इज द स्टेम, ये क्या है, स्टेम है, स्टेम ऑफ द प्लांट, ठीक है, स्टेम ऑफ द प्लांट। अब इनमें क्या होता है क्वालिटी, इनकी जो स्टेम में ब्रांचेस आती हैं, ब्रांचेस से लीव्स अटैच होती हैं, फ्रूट्स होता है, फ्लावर्स होते हैं, बर्ड्स हैं, ये सब। तो व्हाट हैपन इन दिस, ये बहुत नीचे से ब्रांचेस आना स्टार्ट हो जाती हैं इनमें, श्रब्स में इनकी ब्रांचेस क्या होती हैं, दे आर वेरी वेरी क्लोज टू द ग्राउंड। फॉर एग्जाम्पल बात को समझो, मान लो ये स्टेम है, ये जो लाइन वाला पोर्शन है, मान लो ये लाइन वाला पोर्शन आपका ये रूट है, रूट्स है, और दिस इज द पोर्शन विच इज अबव, अबव ये आपका स्टेम है, शूट का पोर्शन। तो स्टेम में मतलब नीचे से ही ब्रांचेस आना स्टार्ट हो जाती हैं। सो इसकी जो ब्रांचेस होती हैं वेरी क्लोज टू द ग्राउंड, इसलिए जो स्टेम है, स्टेम के जहां से स्टेम स्टार्ट होती है, तो ये बहुत बिलो से ही इसमें ब्रांचेस आने लगती हैं। तो दैट इज द रीजन हम बोलते हैं कि ब्रांचेस आर वेरी क्लोज टू द ग्राउंड, ब्रांचेस आर वेरी क्लोज टू द ग्राउंड स्टेम में, ठीक है। तो श्रब क्या है, स्मॉल मीडियम साइज प्लांट्स हैं, इनकी जो स्टेम होती है वो हार्ड होती है, स्टेम हार्ड एंड वुडी होती है, ठीक है। और अनदर इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट दिस प्लांट इज दैट कि स्टेम के बहुत नीचे से ही ब्रांचेस आना स्टार्ट हो जाती हैं, दैट इज द रीजन ब्रांचेस आर वेरी क्लोज टू द ग्राउंड, ठीक है। ये पॉइंट आपको और भी ज़्यादा क्लियर होगा जब मैं ट्री के बारे में बताऊंगा, ठीक है। तो श्रब्स के एग्जांपल भी बता दिए आपको, द एग्जांपल ऑफ श्रब्स आर रोज बता दिया है, हिबिस्कस है एंड हिना, सो दीज आर द एग्जांपल। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द ट्री, now when we are talking about the trees है तो tall और big होगा, tall और you can say tall और big in size with thick woody with thick hard and woody stem, ठीक है। अब जब हम ट्री की बात करेंगे तो टॉल और टॉल या बिग कोई भी वर्ड यूज करते हैं, तो इन साइज विद थिक हार्ड एंड वुडी स्टेम ट्रीज के लिए। तो अब देखो यहां से डिफरेंस आपको बताता हूं, फॉर एग्जाम्पल एक दिस इज अ ट्री, ये लाइन है मतलब ये ग्राउंड पोर्शन है सॉइल का, अंडरग्राउंड पोर्शन रूट वाला, ठीक है। ठीक है, मान लो दिस इज अ ट्री,
ठीक है, मान लो ये ट्री है। सो नाउ सी, ये जो स्टेम, स्टेम को हमने क्या बोला बेटा, इसकी स्टेम थिक। व्हाट इज मीन, इट मीन्स जो पेड़ होते हैं उनकी जो स्टेम होती है वो बहुत थिक होती है, बहुत चौड़े होते हैं। हम लोग कहते हैं ना पेड़ों का तने जो है बड़े, जो टॉल ट्रीज होते हैं उनके तने बहुत बड़े होते हैं, ब्रॉड होते हैं, थिक होते हैं, इसलिए थिक वर्ड यूज हुआ, थिन नहीं। थिन जो जो वीक स्टेम वाले थे उनमें यूज हो रहा था। तो इनकी स्टेम बहुत ज़्यादा थिक होती है, जो तना होता है पेड़ों का बहुत ही बड़ा होता है, ठीक है। तो इसीलिए जो बिग ट्रीज होती हैं उसके स्टेम को हम स्टेम ना बोल के ट्रंक बोलते हैं, टी आर यू एन के, ठीक है। जो टॉल ट्रीज होती हैं उनको स्टेम ना बोल के, ठीक है, स्टेम ना बोल के स्टेम की जगह हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रंक बोलते हैं, टी आर यू एन के, ट्रंक। अब नाउ सी इन दिस डायग्राम, आप ये ऑब्जर्व कर रहे हो जो बड़े पेड़ होते हैं बिग हाइट वाले, उनमें ब्रांचेस जो जो ट्रंक है, जो स्टेम पोर्शन जिसे हम ट्रंक बोलते हैं, इनमें ब्रांचेस डाउन से ही नहीं आना स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। ब्रांचेस ये अप जाने के बाद ब्रांचेस आ रही हैं, आपने डायग्राम में देखा होगा, ठीक है। और इवन यू हैव ऑब्जर्व मैनी ट्रीज इन देयर सराउंडिंग्स, अपने सराउंडिंग्स में भी बहुत से ट्रीज देखे होंगे। जो बिग ट्रीज होते हैं बेटा इनकी ब्रांचेस हाइट पे जाके आती हैं, एकदम ग्राउंड लेवल से आना स्टार्ट नहीं हो जाती ट्रीज में, ठीक है। और इसको थिक को पोर्शन को क्या बोलते हैं, ट्रंक बोलते हैं। सो दीज आर द, अब मैंगो ट्री ले लो, नीम ट्री ले लो, पीपल ट्री ले लो, ओके। सो दे आर वेरी टॉल, सो ये आ गया ट्रीज, ठीक है। ये क्या बता दिया आपको, ट्री बता दिया। अब देखो तीनों ग्रुप, फाइव प्लांट ग्रुप बता दिया आपको, फाइव प्लांट्स ग्रुप। अब देखो व्हाट इज द कॉमन, जब हमने इसकी बात की थी, हर्ब्स क्लाइंबर्स और क्रीपर्स, तो व्हाट इज द कॉमन थिंग, कॉमन थिंग सब में क्या आ रही थी, स्टेम वीक एंड स्टेम वीक एंड सॉफ्ट, ठीक है, इन तीनों ग्रुप में, ठीक है। अब दिस इज अ ट्री और यहां हम लिखते हैं श्रब्स, देखो इनकी जो स्ट्रॉन्ग ट्रीज है, इनकी जो स्टेम है, जो ट्रंक है, दैट इज वेरी हार्ड और थिक बहुत ज्यादा है। लेकिन जो श्रब्स हैं, भले ये मीडियम साइज प्लांट्स हैं, बट देयर स्टेम इज हार्ड, इट इज नॉट हार्ड लाइक अ ट्री, ट्री की तरह ये हार्ड नहीं है, इज इट क्लियर, इट इज नॉट हार्ड लाइक ए ट्री, बट इवन द स्टेम ऑफ द श्रब्स की भी स्टेम को हार्ड बताया गया है। आप इजिली, यू कांट ब्रेक इट विद योर हैंड, इजिली आप इनकी स्टेम को हाथ से ब्रेक नहीं कर सकते हो, ठीक है। सो ये हो गया, लेकिन ये हर्ब क्लाइंबर और क्रीपर ये सब वीक स्टेम वाले थे, ठीक है। सो सबसे कम लाइफ टाइम इसका होता है, सबसे स्मॉल यही होते हैं, हर्ब्स होते हैं, और सबसे टॉल जो ग्रुप मैंने बताया आपको प्लांट्स का, वो आपका क्या आ गया बेटा, वो आपका ट्री आ गया। आई होप यू ऑल आर एबल टू अंडरस्टैंड। See, now after discussing this, now we will start with the roots. Is it clear? Now we will start with the roots. What are the topics which I covered in this chapter? में क्या क्या topic मैंने covered कर दिए बेटा, मैंने covered कर दिया इस chapter में topic. What are the parts of the plant? That full detail I have given you. And after that, what are the
classification of plants. It means the plants are divided into five groups, that is herbs, creeper, climbers, shrubs and tree. Now we will start with the roots. So roots ki jab hum baat karte hain, to roots are the very important part of the plant and they are under the soil. When we are talking about the roots, so roots are very important part of the plant and they are under the soil. So and in other sense you can also say that the roots are the mouth of the plant. Bhai hame hamara kya hai, eating organ, mouth hai. We drink water, all the things we take inside our body through our mouth. Ab roots kya hai, root absorb karte hain root, kyunki water aur minerals kahan present hain soil mein, to kaun usko absorb kar raha, not other part, use soil se root observe kar raha hai. So you can also say that roots are the mouth of the plant. Okay, now when we are talking about the types of a root, so in this chapter we will discuss two type of roots, that is the tap root and another one is the fibrous root. Okay, so when we discuss about the roots, so root is the very important part of the plant, because with the help of the root the plant absorb water and minerals from the soil, because minerals are present in the soil. Is it clear? And that is the reason you can also say that roots are the mouth of the plant. So when we discuss about the roots, so in this chapter I will explain you two types of root, that is tap root and fibrous root. So why I draw a line, I hope you all are able to understand. This line show that under the, below the ground, that is root, and which are present in the soil, and this above, that is the stem. This is the stem, this is the stem. So all the roots are attached to the base of the stem. ठीक है, यहां से stem है, stem के base से roots क्या होती हैं, attach होती हैं. Is it clear? And their function is to absorb water and mineral. So this is example of a, this is a tap root, two types of roots which we will discuss in this chapter, that is the tap root and the fibrous root. So what happen in the tap root, student? In the tap root is the main root of the plant which goes very deep into the soil. ठीक है, टैप रूट क्या है बेटा, एक मेन रूट होती है प्लांट्स की जो बहुत डीप जाती है, क्योंकि दीज एंड फ्रॉम द मेन रूट ब्रांचेस ऑफ रूट्स कम्स आउट. ठीक है, सो व्हाट इज द टैप रूट? ओके, सो टैप रूट क्या है, टैप रूट क्या है, मेन रूट होती है. ठीक है, टैप रूट इज द मेन रूट ऑफ द प्लांट विच गोज वेरी डीप इन द सॉइल, and many branches root
कम फ्रॉम दिस मेन रूट से, मेन रूट से ही सारी ब्रांचेस ऑफ रूट निकली होती हैं, ठीक है। ओके स्टूडेंट, सो दिस इज डायग्राम ऑफ ए टैप रूट एंड आई विल एक्सप्लेन यू इन द नेक्स्ट वीडियो। ओके, थैंक यू स्टूडेंट।